Welcome to our case study hub. Increase the capability of your mind by R. कुमार। आज का हमारा क्लास है रिसेंट अपॉइंटमेंट से। वर्तमान में जो नियुक्तियां हुई हैं उनसे संबंधित कुछ खास प्रश्नों पर ध्यान देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसरो के प्रमुख के सिवान 17वीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है। टीकमगढ़ के एमपी बीजेपी सांसद वीरेंद्र कुमार को, एनआईए प्रमुख शरद कुमार, अंतरिम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी नियुक्त किए गए हैं। ये केवी चौधरी का स्थान लेंगे। कजाकिस्तान के राष्ट्रपति कासिम जोमार्ट टोकायेव ये दूसरे नंबर के राष्ट्रपति हैं कजाकिस्तान के। भारत में चीन का नया राजदूत सुन वेईडोंग, जिन्होंने रिप्लेस किया है लाओ झाहुं को। पाकिस्तान आईएसआई प्रमुख फैज़ हमीद, जिन्होंने रिप्लेस किया है लेजन आसिम मुनीर को। और 17वीं लोकसभा अध्यक्ष एनडीए उम्मीदवार ओम बिरला रिप्लेस किए हैं सुमित्रा महाजन को। हिमाचल प्रदेश का मुख्य न्यायाधीश जस्टिस वी रामासुब्रमण्यम रिप्लेस किए हैं सूर्यकांत जी को। और तेलंगाना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राघवेंद्र सिंह चौहान रिप्लेस किए हैं टीवी राधाकृष्णन को। संयुक्त राष्ट्र यूएन की विशेष कृति एजेंसी खाद्य एवं कृषि संगठन FAO का महानिदेशक बनाए गए हैं क्यू डोंग्यू। RBI डिप्टी गवर्नर बिरल आचार्य, इन्होंने अपने पद से 6 माह पूर्व ही त्यागपत्र दे दिया। ये सबसे यंग डिप्टी गवर्नर हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ FIA का प्रमुख नरेंद्र बत्रा को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में सदस्य निर्वाचित किया गया है। ये पहला भारतीय हैं। RAW प्रमुख सामंत कुमार गोयल, IB के नए निर्देशक अरविंद कुमार, संयुक्त राष्ट्र UN की संस्था इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ICAO की भारतीय प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है सेफली जुनेजा। कैन फिन होम्स के प्रबंध निर्देशक शारदा कुमार होता NHB के प्रबंध निर्देशक नियुक्त किए गए हैं, जिन्होंने रिप्लेस किया है श्री राम कल्याणन को। फेडरेशन ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन FIEO के अध्यक्ष शरद सवार और ICG भारतीय तटरक्षक महानिदेशक कृष्ण स्वामी नटराज, जिन्होंने रिप्लेस किया है राजेंद्र सिंह को। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।